आज की वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं RTX 2080 कार्ड का। ये हमारे पास NVIDIA कार्ड है RTX 2080, ये फाउंडर एडिशन है। बहुत खूबसूरत कार्ड है, बैकलेटेड कार्ड है। कंडीशन ओवरऑल 10/10 है इस कार्ड की। इसमें हर तरह गेमिंग सॉफ्टवेयर और एडिटिंग और रेंडरिंग का काम कर सकते हैं। डिस्प्ले की बात करते चले तो इसमें 3 DP, एक HDMI और एक टाइप सी की पोर्ट है। बहुत खूबसूरत कार्ड है, 10/10 इस कार्ड की कंडीशन है। टेम्परेचर मैक्सिमम बहुत अच्छा है इस कार्ड का। पावर की बात करते चले इसमें 8 पिन और एक सिंगल स्पिन कनेक्टर पावर रिक्वायर्ड है इस कार्ड को चलाने के लिए। मिनिमम 600 वाट पावर सप्लाई पे ये कार्ड चलेगा। इस पर बहुत गेमिंग, एडिटिंग, सॉफ्टवेयर, रनिंग का काम कर सकते हैं। कंडीशन ओवरऑल 10/10 है। प्राइस के वाले से बात करते चले तो मार्केट में जो इस कार की जो करंटली प्राइस है वो तकरीबन 85 से 87,000 चल रही है, लेकिन हम अपने कस्टमर को ऑफर करें 84,000 में RTX 2080 कार्ड मिल जाएगा।